दिल्ली से हैं फारूक साहब, स्वागत है आपका। मेरा 107 फूलता है जी, बहुत ज्यादा। अगर ये है बलगम जो है वो रुक के निकलता नहीं है, सीने में दर्द रहता है बहुत ज्यादा। और उसके अलावा ये तरह में चला जाता बस जरा की देर में एकदम ऐसा हो जाता है अब गया। और देखिए, अगर चलने में कोई परेशानी आती है, जैसे आपने कहा कि थोड़ा चलता हूँ तो ऐसा लगता है कि अब गया, तो कहीं दर्द या खिंचाव है तो गौनसिया ले सकते हैं, 2-2 चुटकी दिन में 2 बार खाने के बाद। फेफड़े की मजबूती के लिए और बलगम ज़्यादा न बने और फेफड़े मजबूत रहें, सांस ठीक आए, इसके लिए सपिस्तान, उन्नाब और अलसी, सपिस्तान, उन्नाब और अलसी, ये 3 चीजें लें। उन्नाब की गुठली निकाल कर फेंक दें और इनका पाउडर बनाकर 1 चम्मच सुबह गर्म पानी के साथ और 1 चम्मच शाम लिया करें। इससे आपके फेफड़े और सांस में राहत होगी। और अपनी पूरी जांच करा लें कि कहीं आपको और कोई बीमारी तो नहीं है, दिल की जांच करा लें, और हो जाए तो हमें फिर राब्ता कायम करें, हमसे फिर संपर्क कर सकते हैं। लहसुन खाया करें चबा के, 2 लहसुन सुबह नाश्ते के बाद, 2 लहसुन की पीस रात को खाने के बाद, ऐसा रोज़ाना किया करें। इससे भी बलगम काफ़ी निकलता है और दिल के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। हो सकता है आपके दिल में भी परेशानी हो।